है दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हो गया है दोस्तों 30 दिसंबर और टाइम हो गया है 8। हम देखिए इस होटल में, राजस्थान का होटल है जो कि रायपुर में है, रायपुर से 30 किलोमीटर पीछे। यहीं पर रुके थे, शनिवार रात को पहुंचे थे और कल होल्ड कर गए क्योंकि कल खाली तो हुआ नहीं और आज खाली होगा सोमवार को। तो समझ लीजिए हम लोग का 1.5 दिन यहीं पर होल्ड हो गया। तो अभी बजी है 8, तो अभी निकलेंगे और निकलेंगे। देखिए अभी भी 70 किलोमीटर बाकी है, यानी 1-1.5 घंटा का रास्ता है। तो पार्टी तो लोकेशन अपना भेज दिया है, तो बस क्या करना है, अब चलना है। वो बोला था कि 8 बजे निकल जाना, 8 बजने वाला है। तो चाय वाय हम लोग पी लिए हैं, पानी भी भर लिए हैं, बस अब निकलते रहना है और क्या है। चलिए रास्ते में चलते हैं और खाली कराते हैं फटाफट। एक दिन होल्ड हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, वैसा होता रहता है। तो चलिए दोस्तों रास्ते में, और मिलते हैं रास्ते में। चलिए बाय बाय।
हे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हो गया है दोस्तों साल का लास्ट डे और हमारा गाड़ी अभी तक खाली नहीं हुआ है। देखिए, हम पार्टी का पास कल आ ही गए थे, कल तो दोपहर में ही आ गए थे, लेकिन खाली नहीं हुआ। तो आज 31 दिसंबर है और अभी बज गया है 7। तो अभी आ रहा हाइड्रा वाला, 2 हाइड्रा लगेगा, तो 2 हाइड्रा लगेगा तो आ रहा है ड्राइवर। अभी जो मुंशी है, देखिए वो मुंशी है, वो आया है खाली कराने के लिए। तो बोल रहा है सब रेडी करके रखो। तो हम तो उठ तो गए थे पहले ही, लेकिन ठंडा के कारण बाहर नहीं निकल रहे थे, तो अभी निकले हैं बाहर। तो चलिए रेडी करते हैं अपना खाली करने के लिए कार्यक्रम, और इसके बाद खाली करने में टाइम लगेगा नहीं, खाली करेंगे और फिर चलते रहेंगे। तो दोस्तों, हम सीधे बोल रहे हैं रायपुर से, रायपुर शहर से। क्या बोलती है पब्लिक? चलिए खाली कराते हैं गाड़ी और निकलते हैं यहाँ से। चलिए मिलते हैं थोड़ी देर बाद। बढ़ाइए, क्या बढ़ाइए? जाओ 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 जाओ, हल्का जाओ और बस रहने दीजिए, और हल्का वाले हाथ, बस बस बस।